are very fortunate all. Today you went to Lalita Kunda. There is one very interesting and very happy pastime that took place here. And it involves Sri Narada Muni. So Narada Muni has a particular nature. And what is that nature? Oh, that he's always instigating so many different types of disagreements and quarrels between people. And once, Krishna was sitting with Srimati Radharani, and he was telling to her, you know, that Narada Muni, he's always has a very complicated nature. And he's always sometimes causing disagreement and quarrel and dissension between husband and wife even, between son and father, and between friend and friend. So you should be very careful, because Narada, he can do this to anyone. So you should be very careful that he doesn't cause some disruption between us. So then Srimati Radhika, she thought, oh, what is this? This is not possible. How is this possible? And she didn't take Krishna's words very seriously. So it so happened that once Lalita Devi was here at Lalita Kund, and she was gathering so many very beautiful flowers, Meli, Chameli, Jui, and she was taking these flowers and she was stringing a flower garland to offer to Krishna. And she was stringing this flower garland very carefully, very meditatively, and very deeply absorbed. And Narada Muni was watching this scene as she was stringing this garland. So, but it was a very peculiar thing. She would string the garland very carefully, and then she would look at it and hold it up, and then again she would take it apart, and again she would begin restringing the garland. So in this way, again and again, she was taking this garland apart. So Narada Muni approached to her, and he told, oh, Lalita Devi, oh, what is going on? Why are you taking apart this garland all the time? She said, oh, I am stringing this garland for Sri Nanda Nandana, and I am thinking how it will fit on his body. Is it long enough, or is it too short? And every time that I string it, I think, no, no, it is not correct length. So then Narada said, oh, no problem. Actually, Krishna is just nearby to here, and I can go and bring him here, and in this way, you can use him, and you can measure the garland directly on him. So she thought, oh, very good idea. So then Narada Muni went and brought Krishna here to Lalita Kund, and Lalita Devi, now she, very satisfied mood, she strung this garland, and very perfectly, Krishna was decorated with this garland. So then at that time, Narada, he reminded Krishna, oh, you know, Krishna, one time I asked you for one boon and you gave me promise. That you told that someday if you want, I asked you, I requested to you that I want to see that you will sit on a swing with Lalita Devi and you will swing on the swing with her together. So then Krishna said, acha, okay, that I can do. So then, Narada Muni seated both Lalita and Krishna together on the swing, swinging them back and forth very nicely and singing very sweet songs. So then, as they were swinging, Narada Muni very quickly went to the place where Srimati Radhika was nearby. And then he began to sing, oh, Lalita Krishna ki jai ho! Lalita Krishna ki jai ho! And Srimati Radhika was hearing this, and then she said, oh, Narada, oh, why are you singing this song, Lalita Krishna ki jai ho? And then he told, oh, you do not know, just nearby, I was with Lalita and Krishna, and she is sitting on the swing with Krishna. Oh, and then when Srimati Radhika heard this, she became very internally disturbed. What is this? In my absence, she's sitting like this with Krishna? So then immediately, Srimati Radhika became very deeply absorbed in Man, and she shut herself off and sat there in the Kund in a very, very deep, sulky mood. So now Krishna was waiting there because it was arranged that Srimati Radhika would come here and would meet with him. But she was not coming, she was not coming. So Krishna was wondering, what is going on, what is going on? Then he decided, okay, now I will go. And through the Sakis, he was brought to the place where Srimati Radhika was,
And there he saw, oh, she's very deeply absorbed in Man. So somehow he was able to approach, and he was asking from her, what is the problem, my dear Radhika? What is the difficulty? I was waiting for you there. You did not come. So then Radhika explained, oh, you went there, and you were swinging on the swing with Lalita Devi? And she expressed her Man to Krishna. And then Krishna, oh, he began to understand everything. That actually this had all been instigated by Narada, because she told, oh, Narada came here and told me that you are sitting on this swing. Then Krishna began to laugh to her, and he said, ah, you understand now what I told you? I was warning you that Narada Muni, he can cause this disruption, and here this is the proof. So then Srimati Radhika, she became very relieved at that time, and she embraced Krishna, and there was a very beautiful meeting. So this is the place of that beautiful pastime of Lalita, Kunda, where Radha and Krishna would come to meet very often. So actually Lalita Devi, she has a nature of complete submission to Radha and Krishna. Actually she considers that even just to wipe a drop of perspiration from the forehead of Radha and Krishna when they are meeting together, this is more dear to her than her very life. She's willing to give up her life millions of times. So Lalita Devi is actually the very Kaya Vyuha expansion of Srimati Radhika. So never she desires to enjoy separately with Krishna, but Radhika is always making so many arrangements for her sakis to enjoy with Krishna and to satisfy all of Krishna's desires. So Lalita Devi, all of our Gaudiya Vaishnava charges are in this line of Lalita Devi and Sri Rupa Manjari. So we bow down at the dust of this holy place and we pray that one day we may have some tiny small desire and inclination to serve the lotus feet of Srimati Radharani. Because if Lalita Devi sees anyone wandering in Braj who has even such tiny little desire within their heart, immediately she goes and requests Srimati Radhika, please accept this new dasi as your servant. Kunja, Indola, and then Shankarshan Kunda, by way, and then to Paman Sarva, Bhajan Kutiya, Krishnatam Goswami, and then Charu Pahadi. Charu Pahadi, where Akrur went, doing pranam from, perhaps they had sold off. And then Ter Kadamba and the Bhajana Sthali of Rupa Goswami. There I think that song, Jadi Jankali Rupa Shari. Jankali Rupa Shari. Jab bhi tu bana phula, phala tana na bidha. Jab bhi tu bana phula, phala tana na bidha. Prabhu hai. बाना फूला पाला तना ना बिधा जब पे तो बाना फूला पाला तना ना बिधा मानो राजी अरविंद मानो अरविंद सो मधुकर बिनु पान कौन जानत सो मधुकर बिनु पान कौन जानत पीत मान करि बंद पीत मान अयंकलि रूप शरीर नाधरत अयंकलि तंग ब्रज
ప్రేమ మహానిధి కుఠరిక తంగ్రజ ప్రేమ తంగ్రజ ప్రేమ మహానిధి కుఠరిక తంగ్రజ कोने कपाट युघारत कोने कपाट युघा जंगली रूप शरीर न धरत जंगली रूप हो जानत मथुरा वृंदावन को जानत मथुरा जंगली रूप शरीर नाधरत जंगली रूप शरीर जाकर चरण प्रसाद सकल जन जाकर चरण पावत गाई गवाई चरण कमाल शरणागत माधव चरण कमाल तब महिमा युर लागत तब महिमा जंगली रूप शरीर नाधरत जंगली रूप शरीर तंग ब्रज प्रेम महानिधि कुठरी का तंग ब्रज प्रेम महानिधि आहा तंग ब्रज प्रेम महानिधि कुठरी का तंग ब्रज प्रेम कोने कपाट युघारत कोने कपाट युघारत अयंकली रूप शरीर नाधरत जंगली रूप शरीर जय रूप गोस्वामी प्रभु रूप गोस्वामी रूप गोस्वामी प्रभु रूप गोस्वामी रूप गोस्वामी प्रभु स्वामी प्रभु रूप गोस्वामी प्रभु हे प्रभु हे प्रभु हे प्रभु हे प्रभु हे गौर प्रमानंदे जंकली रूप शरीर न धार ब्रज प्रेम कुठरी का कौन यू नो द मीनिंग रूप का स्वामी हैज नॉट कम देन मूड ऑफ चैतन्य महाप्रभु बाय टेकिंग द मूड ऑफ श्रीमती राधिका एंड ब्यूटिफुल कॉलर गोल्डन कॉलर
why he came. Why he came? What has love and affection of Srimati Radhika to from Shraddha to Swarup Goswami. He was inspired by Sri Chaitanya Mahaprabhu. First at Prayag, he gave his all most. Still he was not satisfied. And in Jagannath Puri, he told other Nityananda Prabhu, Sarup Damodar, Raya Ramananda, Bhakteshwar Pandit, Pundarik Nityananda, Raya Ramananda, Sikhi Maiti, all Advaita Acharya to inspire in his heart, that he should know my heart and thus he can fulfill my desire. Rupa Goswami has told that what Chaitanya Mahaprabhu told and what not told, which this thing is nothing to be told to anyone. अपने मुख से भी बोलने में भी जिस विषय को लज्जा आती है तो हम एक्सप्रेस द आइडिया वेरी शेमफुल शेम एनीवन कैनॉट स्पीक अबाउट दैट सो व्हाट चैतन्य महाप्रभु टोल्ड व्हाट अदर्स टोल्ड नॉट टोल्ड ही हैज रिटन इन हिज बुक्स उन्होंने सब कुछ उसमें दिया है जो प्रभु महाप्रभु जी ने बतलाया नहीं किंतु हृदय में स्फूर्ति की इंस्पायर्ड एन वन कैन नॉट टेल इवन राधिका एंड कृष्ण कैन नॉट टेल महाप्रभु कैन नॉट टेल इफ यू विल रीड उज्ज्वल नेम मनी एंड अदर बुक ऑफ कोशव तजी भज वृंदावन कोशव ग्रंथ विचारित जबकित वनकुल फल तक ननाविद मनोराज अरविंद इफ इट मे बी यदि वनों में सुंदर सुंदर बेली चमेली जूई के फूल हो कदम्ब के फूल हो कमल के फूल हो और यदि भौरा नहीं है बेकार का वो उनका सुगंध लेकर के चारों तरफ में फैलाता है उसी तरह से ये रूप गोस्वामी नहीं रहते कृष्ण लीला के मधुकर भ्रमर तो वृंदावन की महिमा कौन जानता If Rupa Goswami, like a bumblebee, who sits on the each flower and tells that, oh, very sweet. Otherwise, these bumblebees don't sit on imitation flowers. Never. So Rupa Goswami. I told all these things in his all books in America. Manoraji Arvind Kamal ke upar mein jadi phaura nahi baithe so madhukar binu paan kaun jaane madhukar jaise kamal ke mrinal ko ke madhu ko paan karta hai phoolon ke madhu ko paan karta hai to wo jadi paan nahi karta और उसको नहीं बतलाता तो कौन समझते देखो एक मधुमक्खी भी है फूलों का रस ले आती है
किंतु होता क्या है, बंदर और आदमी भी ये सब उसको तोड़ करके आप उसमें निचोड़ लेते हैं। और ऐसा नहीं है कि देयर इज हनी, हनी बिहाई, एनीवन कैन एंड टेक इट, स्पेशली मंकी, बेयर्स एंड सो मेनी ह्यूमन, दे टेक इट होल हाई बिहाई and they crush it, armadu. So all the bumblebees are dry. But madhukar, not like this. Paan karta hai, paan karta hai, paan karta hai. Kuch ikatta nahi karta hai. He rasa swadan karta hai. Isi tarah se Rupa Goswami. Aise madhukar hai. Madhuon ka ras paan kiya, he tested all the sweet pastimes and sweet honey of the Krishna sweet past. Or ko janat Mathura Vrindavan, ko janat Brajaviti. What is Brajaviti? Mathura Vrindavan kaun janta? राधा कुंड को कौन जाता यदि चैतन्य महाप्रभु नहीं आते, रघुनाथ दास गोस्वामी नहीं रहते। रघुनाथ दास गोस्वामी को रूप और सनातन जी ने ही स्थान दिया राधा कुंड में, नहीं तो वो तो मरने के लिए आए थे। He came for suicide, but रूप एंड सनातन told and give a place to him in राधा कुंड। को जानत मथुरा वृंदावन, को जानत ब्रजनीत, व्हाट इज ब्रजनीत, गोपी मो अप टू मदनक्ष भाव, को जानत राधा माधव रति, को जानत सही प्रीत, आई थिंक दैट एनीवन कैन, एनीवन हैज नोन ऑल दीज थिंग्स, व्हाट यू आर नोइंग समथिंग एंड वी आर डिस्कसिंग। If Rupa Goswami had not written all these things, oh, I think that what other sampradayas are there, they cannot describe all these things. They cannot believe in Parakiya Madhurash, very far away, millions of miles from that. What Rupa Goswami? And Rupa Goswami has criticized them. Oh, like, they don't know anything in Ujjwal Jain. Oh, they both bade bhari pandit hain, mane murkh hain. Mane kaha ji bade bhari pandit hain. Oh, they are very learned squares. But what is the meaning? Bade pandit mane they are foolish. He has written like, को जानत राधा, को जानत से प्रीत, जाकर चनक प्रसादे सकल जन गाय गवाई सुख पाओ। मल्लिपाई जी स्पेशल मर्सी कॉल दिस मर्सी ऑफ रूप गोस्वामी। वी आर नाउ डिस्कसिंग ऑल दिस थिंग, वी आर सिंगिंग दिस थिंग, वी आर हियरिंग दिस थिंग, व्हाट थिंग? ओ गोपी लव, श्रीमती राधिका लव, आइए पंडा जी पधारिए। सो चरण कमले शरणागत माधव, माधव इज टेलिंग एनी कब दैट आई एम टेकिंग दिस शेल्टर ऑफ श्री रूप गोस्वामी, श्री चरण कमल बैठे आइए। चरण कमले शरणागत माधव, तो महिमा गुरु लाग, मैं आपके चरणों में शरणागत होता है कि आपकी महिमा हमारे हृदय में थोड़ी सी भी आ जाए। रूप गोस्वामी के महिमा को समझना, टू रियलाइज द ग्लोरीज ऑफ ग्लोरिफिकेशन ऑफ श्री रूप गोस्वामी, दोज हु विल कम एटलीस्ट इन द रेट स्टेज ऑफ रति,
आदो श्रद्धा तथा साधु संग भजन क्रिया ततो अनर्थ निवृत्ति ततो निष्ठा रुचि आसक्ति एंड देन रति देन दे कैन रियलाइज समथिंग लिटिल बिट एंड व्हेन दे विल कम एट द एज ऑफ और द स्टेज ऑफ महाभाव द सखी ऑफ राधिका बेटा दे कैन रियलाइज द ग्लोरिफिकेशन ऑफ कृष्ण अदरवाइज नेवर एंड नेवर दे कैन रियलाइज समथिंग ग्लोरिफिकेशन जतन जे आराधिला राधा माधव सुधा प्रेम विचार
वो कृष्ण नहीं मिले Oh,
सनातन रघुजुग सुजीव गोपाल को श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदे गौर भक्तवृंद नमो देव दाम दरयंत विष्णु उचित प्रभु दुख जलाभिम कृपादिष्टि विष्टि दिन बतानु गृहणि समामिको मिगत नमो राधिका वै तदयो प्रियावि नमे अंतो लीलायो देवाय दिव्यम श्रीमती राधिका और हमारा नंदलाला अनंत लीला। इस अनंत लीला में सबसे ज़्यादा से ज़्यादा लीला एक एक कद में किया करे। सुबह से शाम तक गोचरण के बहाना से यहाँ आवे और यहाँ खेल कूद आनंद मजा और जितने भी विप्लव और रसात्मक लीला एक बार इनको हेडक्वार्टर कहते हैं। हेडक्वार्टर से जैसे सब कुछ होते हैं एक कदम कृष्ण भगवान की लीला और विप्रम गौड़िया मठ की जो आराध्य रसात्मक लीला की हेडक्वार्टर हैं। अनंत लीला में एक छोटी सी लीला हम कहेंगे। आप लोग के समय भी कम है, यहाँ हमारा पूज्यपाद महाराज जी गण सब हैं, फिर भी कहेंगे। श्रीमती राधारानी जाप से रोजाना नंदगांव आवे ऋषि बनाने के लिए। ये जो सामने रोड है ये रोड राधारानी के पर्सनल रोड के थे। सुबह 5 बजे सखियाँ मिल करके श्रीमती राधारानी को सुंदर भाव से सज धज करके नंदगांव आवे। माँ जसोदे और रोहिणी माँ के साथ रह करके नाना पका रसी व्यंजन आदि सुबह से शाम तक जितने टाइम के भोजन हैं 10 बजे का अंदर तैयार करके 10:30 बजे फिर भी जाम में लौट जाए। इसके बहाना से श्री कृष्ण के साथ मिलन आना जाना और बीच में यहाँ इस संकेत के व मिलन स्थली के नाते यहाँ भी मिलन होते हैं। एक बार राधारानी सोचे अरे एक प्रकार तो उसे ही मनाता हूँ लेकिन ऐसा कुछ बनाओ जिसको कृष्ण को मन बहुत प्रसन्न हो। लेकिन आज ऐसा कृष्ण के ऊपर तन्मय मिलनात्मक दशा हो गए तो मनो राधारानी कुछ कर नहीं पाए। अपने मन श्री कृष्ण की तरफ इतने खींचने लगे कोई काम में सजग नहीं कर पाए। हर कर ले रहे हैं राधारानी का मन हरी कृष्ण तो राधारानी ऐसा भाव है कि काम नहीं कर पाए तब भी करना है। तो एक बड़े लड्डू बनाया जो दूसरा दिन से भी दोगुना चौगुना होंगे। इधर से कृष्ण के चिंतन करते करते लड्डू के परिमाण बड़े हो गए और आज वही लड्डू के नाम रख दियो मन मन में जी इनको हम नाम रख दियो मनोहरा। नहीं क्यों न सुबह से शाम तक मिलने के लिए मेरे मन हरण कर लियो। अरे ये लड्डू उसी भाव से हम बनाया इसीलिए इनको हम मनोहरा भाव से मन मन में विचार कियो। माँ जसोदे सखियों के दाड़ा दोपहर के भोजन शाम के भोजन जिसका हम लोग कहे शीतल भोजन ये भी यहाँ भेजते इसीलिए छाँक छाँच यहाँ लीला कहते हैं ब्रजभाषा में। जितने छाँक तब पकौड़ा पकवान आदि लड्डू आदि सब यहाँ भेजते उसी के साथ ये भी भेज दियो। कृष्णो यहाँ आए सारी पड़ोस यहाँ कृष्ण के समर्पण कर दियो। कृष्ण तो उसी दिन गोवर्धन में लीला कर रहे थे जब यहाँ हमारा रूपा दियो राधिकारे पक्कर न विविध व्यंजन परम आनंद कृष्ण करे न भजन फिर भी रूप मंजरी सहेली बुलाई है सुनाए सहागा कृष्ण जल्दी आए। बहुत से इस भोजन सामग्री हैं लेकिन माने 1 किलोमीटर दूर से वही लड्डू के ऊपर नजर पड़ गए। आज दूसरा के ऊपर किसी के तरफ नजर नहीं है उसी के तरफ राधारानी ने आज 10:30 बजे लोड नहीं किया है जाबड़ में सखियों के साथ छिप के रहने लगे जी हम देखेंगे आज कृष्ण कैसे ये लड्डू खाए इनको आनंद हम लेंगे संभव लीला जिसको कहें। क्योंकि जाप जाए तो विप्लम्ब है यहाँ संभव है। आज तो बड़ा उत्कंठ है ठाकुर जी के साथ मिलने हैं लेकिन कैसे मिले यहाँ तो सब ग्वाल ग्वाल वाल साख है कैसे मिले इसीलिए झाड़ी के बगल में छिप के
ललिता विशाखा जी सब साथ वहाँ खड़ी हैं। कृष्ण बाड़वा जी आए और आ करके मानो वही लड्डू के ऊपर नजर है और बहुत प्रेम से टेढ़े टेढ़े भाव से इधर उधर देखते हुए आए और जल्दी से वही लड्डू पकड़ लो और मुंह में डालने के लिए राधा ने दूर से देखा, अरे हमारा तो मन जैसे खींचे आज कृष्ण के मन इसी लड्डू के ऊपर खींचे तो हमारा नाम रखना ठीक है मनोहरा। लेकिन किसी ने तो रसिक से कहा रस शासन से करना चाहे कराते भी चाहे लड्डू जब लियो तो बहुत प्रफुल्ल कमल के भांति खिले हुए मुख से बहुत आनंद से उनसे लिया लेकिन एक कमर देख करके माने इतने गर्व है दूर से फेंक दिया। राधा ने पहले तो बहुत आनंद हुआ, अरे बात तो सही है मनहरा लेकिन आज कैसे हुआ ये तो बिछोड़ दियो फेंक दियो, अरे मानो हो सके कुछ कमी होंगे हम तो कैसे बनाए कुछ तो पता नहीं हमारा मन हो सके कुछ कमी होंगे क्या बात है। भाड़ा दुखी हो गया सखिया साहब उनका डारस डालने लगे, गाड़ी बात कोई बात नहीं है देखो तो सही पता पड़ जाएगा क्या हो गया अभी तुम नहीं नहीं हो जाएगा क्या कमी है कोई पता नहीं कोई पता नहीं बड़ा उत्कंठ है। इसी समय क्या हुआ दूर से एक कृष्णा छिप के दूसरा एक ग्वाल बाल से वेश में आए और आकर के उनको भी नजर वही फेंक हुए लड्डू के ऊपर राधा की नजर भी पड़ गए, भले अरे क्या बात है अरे ये तो फेंक दिया ये भी कौन आए जिसके ऊपर ये भी नजर दे रहे ठीक है कोई बात देखो तो सही देखा और ये आकर के बड़े बड़े ताजा अभी बड़े बड़े सुंदर पकवान है उनके ऊपर नहाए दे दियो जो गिरे हुए हैं उसको उठा लिया और मानो बहुत प्रेम से खाने लगे और मानो अमृत से भी अमृत है न जाने कितने दिन से खाया नहीं बोलते जन्म जन्म में खाया नहीं क्या है नया चीज है और बहुत प्रेम से खाते खाते क्या हुआ दूसरा सब बाल बाल देखने लगे अरे क्या बात है ये तो वो असली चीज छोड़ करके फेंक हुई चीज ले रहे हैं और बहुत प्रेम से खा रहे हैं उसे कोई नई चीज बहुत कीमती चीज होंगे बहुत स्वादिष्ट होंगे तो सब आए और आकर के भाई हमारा थोड़ा सा दे ये करे मेरे थोड़ा सा दे ये करे मेरे थोड़ा सा दे फिर भी मुख के अंदर देख करे भाई तुम कौन हो क्योंकि ये नए ग्वाल नहीं है तब बोले भाई हम तो गोप बालक हैं। बोले भाई तुम तो मेरे बंधु होंगे कहाँ की तुम रहने वाला है बोले यहाँ की है। बोले भाई हमारा थोड़ा दे तो बोले ले उसके ले करके मुंह में डाल दियो जब मुंह में डाल दियो तो कुछ नहीं है सब मजा लेंगे निकले। बोले भाई तू कौन है ये तो हमारा नटखट किसने ऐसा करते हैं लेकिन तू तो किसने नहीं है। बोले नहीं नहीं भाई हम तो नए ग्वारी हैं आज पहले गोचरण में आए हैं है? लेकिन भाई ये पारस तो हमारा लायक नहीं है ये तुम लोग के लिए और कृष्ण के लिए है लेकिन जो फेंक दियो ना है? वो मेरे हैं। बोले कैसे। बोले भाई हमारा गौड़िया संप्रदाय कि हम ग्वारियाँ हैं है? वैष्णव पद जल वैष्णव पद धुलिया वैष्णव अभुक्त यही तीन साधनेर बल इसलिए भाई हम ये झूठे में पत्तल हम खा रहे हैं। बोले भाई हम भी गौड़िय बनना चाहूं। बोले भाई ऐसा नहीं होंगे। बोले कैसा होंगे। बोले ये प्रसाद खाना चाहिए तब तुम गौड़ी हो सकते हैं उसने भी रुचिष्ट ही किया जाए। बोले भाई एक तो उपाय है। बोले क्या है। बोले भाई हमारा उंगुल में अभी ना वही लगा हुआ है तो आप ऐसा करो सब मिलकर उंगली चूसो आ तुम्हारा उंगली तुम चूसो तुम्हारा उंगली दूसरा चूसो ऐसा चूसते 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 क्या हो जाएंगे उनके साथ भी मिल जाएंगे। तो ऐसा ही है एक सुंदर कहानी हमारा पीछे जो बाबा आदि हैं इनको मुंह से हम सुना है बहुत कहानी है। इसी के साथ थोड़ी सी जोड़ दूं जी ये जो खीर भी ऐसी है थोड़ी कोटड़े हैं माने सबको नहीं मिल सके तो उंगली उंगली थोड़ा थोड़ा आप लेना और मनोहारा से अपने मन को संतोष देना ये हमारा रूपपात के जो राधानी साईं आई हैं और बनाई हैं यहाँ सुबह उन्होंने आई हैं और यहाँ ही वो बन के आप लोग के Hare Rama, Hare Rama.
Bhagavatam, description of Ram Leela. Krishna used to sing in fifth. No. And Gopi in seventh. Same tune, same song. Krishna used to do for gopis and gopis to Krishna, same. But their song, came in seven. So I remember now.